नमस्कार, मैं हूँ सुकृति रॉय चैटर्जी और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। क्या आप जब अपने घुटनों को मोड़ते हैं तो चटकने या टूटने जैसी हल्की आवाजें आती हैं? ये घुटने के शुरुआती ऑस्टियोआर्थराइटिस से ग्रसित होने का संकेत है। ऑस्टियोआर्थराइटिस एक तरह का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरों पर लचीले ऊतकों की संख्या कम हो जाती है। घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज धीरे धीरे खत्म होते हैं। जैसे ही क्षतिग्रस्त घुटने का जोड़ गति करता है, इससे टूटने या चटकने जैसी आवाजें आती हैं, जिसे घुटने की चरचराहट कहते हैं। ये आवाजें घुटने में अक्सर होती है और आमतौर पर दर्द नहीं देती। एक्सपर्ट्स की माने तो ऐसे लोग जिनमें ऑस्टियोआर्थराइटिस के लक्षण होते हैं, वो जरूरी नहीं है कि दर्द की शिकायत भी करें। इन लोगों में दर्द के विकास को रोकने के लिए कोई खास रणनीति नहीं है। लेकिन धीरे धीरे इस बीमारी में लोगों को जोड़ों में दर्द, अकड़न और सूजन जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं इस बीमारी का इलाज कराने में लोग काफी पैसे भी खर्चते हैं, लेकिन फिर भी कई लोगों को कोई राहत नहीं मिलती। ऐसे में आप कुछ जरूरी योगासन अपनाकर अपनी इस बीमारी को काफी हद तक ठीक कर सकते हैं। पर्वत आसन जोड़ों में दर्द से निजात पाने के लिए ये कारगर और उपयोगी आसन है। इस आसन को करना काफी आसान है क्योंकि इसमें सीधे खड़ा होना पड़ता है। साथ ही बंद कोणासन इस बीमारी में काफी फायदेमंद साबित होता है। सबसे पहले जमीन पर बैठें और अपने पैरों को बिल्कुल आगे की तरफ सीधा रखें। इसके बाद घुटनों को मोड़ते हुए दोनों पैर एक दूसरे से मिला लें। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।